अक्सर आप देखते हो चिड़िया पानी के अंदर शिकार कर रहा है, बाज जमीन में शिकार कर रहा है, मगर ऐसा एक पक्षी है जो उड़ते हुए आसमान में शिकार कर लेता है। अब तक सबसे पावरफुल बर्ड ईगल ही पता था, जो अपने से 3 गुना ज्यादा वेट लेकर उड़ान भरने की औकात रखता है। मतलब एक 5 साल की बच्चे की वेट होता है 14 से 15 किलो और ईगल करीब 18 किलो की वेट लेकर आराम से उड़ान भर सकता है। मगर इनका भी बाप है पेराग्रीन फैल्कन, जिनका टॉप स्पीड 400 किलोमीटर पर आवर। ये बर्ड इतना ज्यादा वेट तो नहीं उठा सकता, मगर उड़ती हुई चिड़िया का एक झटके में सिर के इस पार से उस पार चोंच घुसा देता है, वो भी कुछ ही मिली सेकंड में। ये ज्यादा नॉर्थ अमेरिका में दिखाई देता है। अभी 5G टावर के चलते इनका कुछ ही प्रजाति जिंदा है।